हेलो गाइस, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिल्वर के प्राइस एकदम धड़ाम हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि आपको पता है कि भले ही इसका रेट कितना भी ऊपर जाए पर सिल्वर को नीचे ही आना है। आप हर हाल में देख सकते हैं और आप चेक कर सकते हैं, इसलिए अभी आप कोई भी बाई ना करें। अब देखिए, मैंने कहा था आपसे और आपकी मर्जी है।